लु हेर्नुहोस् है, यहाँनिर हामीहरू माछा मार्न आँटेको। यहाँ एकजना सिभिल भाइले मलाई लिएर आउनु भएको, उहाँले जाल हान्नुहुन्छ। जाल हानिसक्यो। अब हेरौँ यो जालमा कति माछा निक्लिँदो रहेछ। आहा, अरे बहुत बड़ा है यार। अरे निकल गया रे। अरे इसमें डालना है क्या? देखा ऐसे मछली आता है ना। हाँ, ये तो मछली छोटा छोटा टेस्टी होता है ना। ये तो लोकल वाला है ना। वो फ्लोटिंग लाना छोटा वाला। छोटा वाला ये। अरे मोबाइल पर अरे मछली अटक गया। अरे अरे फंस जाओगे फिर उधर। आ गए रे, बहुत आ गए। अरे बहुत है। मर गया ना ये। क्या है ये? बाहर निकाल दो ना। ये मछली कुशिया बोलता है ना उसको। अच्छा, बाहर निकाल दो बाहर। ठीक है सड़ जाएगा ना। कैसे मर गए यार ये मछली मर गए रे। बहुत मजा है, ये टेस्ट है खाने के लिए। टेस्ट होता है इसमें? हाँ ले जाएगा ना। ठीक है टाइट है। पोल्ट्री में डाल दो। इसका मतलब है इधर सांप वाला मछली भी है, सांप जैसा देखने वाले। वो मछली का नाम क्या है? कुशिया। कुशिया। लंबा वाला। हाँ, आप लोग पकड़ते हो उसको? कितना पकड़ता है गाँव में। कुशिया।